Welcome again to the Feasts of the Lord. परमेश्वर का भोज में फिर से हम स्वागत करते हैं। We're getting now into some in-depth discussion about the priesthood of Melchizedek and comparing it to the priesthood of our Lord Yeshua. मेलकीसेदेक की याजकपन और प्रभु यीशु मसीह की याजकपन के जो मेल है उसके विषय पर हम गहरी अध्ययन में जा रहे हैं। The easiest way to do this is to read through some passages from the book of Hebrews. ये अगर आसानी तरीके से हमें करना है तो इब्रानियों की पत्री में से कुछ वचनों को हम ध्यान से देखने पाएं। Some of the highest level prophets that we respect have revelation that the writer of Hebrews was Paul. बहुत सी ऐसी भविष्यवक्ताएं जिनको हम बड़े आदर करते हैं उन्हें ये प्रकाशन मिला है कि ये इब्रानियों की पत्री शायद प्रेरित पौलुस ने लिखा है। And even though some Bible commentators don't think that Paul was the author, I'm going to begin to refer to Paul each time I say the writer of Hebrews. और जबकि बहुत सारे जो बाइबल शास्त्री हैं वो उसे नहीं मानते हैं कि पौलुस इसके लेखक है, फिर भी जब कभी मैं लेखक के विषय में बात करूंगी तो मैं प्रेरित पौलुस का नाम लूंगी। So even though we learned very little about Melchizedek in Genesis 14, जबकि उत्पत्ति 14 अध्याय में मलकीसेदेक के विषय पर हम थोड़ा ही हम जान पाते हैं, and we only learned a little bit more from King David in Psalm 110. और थोड़ा बहुत जो है भजन 110 में राजा दाऊद के द्वारा कुछ हम देखने पाए हैं। Suddenly in Paul's letter to the Hebrews, He has a huge download of revelation about Melchizedek and where he fits into the end time priesthood. अचानक यहाँ पर इब्रानियों के पत्री में वहाँ पर लेखक पौलुस के लिए बहुत ऐसी दर्शन और गहरी प्रकाशन मिला है जो मेलकीसेदेक के विषय पर विस्तार तरीके से बताते हैं। So I'm going to start by just reading certain passages and stopping to comment whenever it's necessary. और इसलिए कुछ पदों को पढ़ते हुए शुरुआत करूंगी और जहां जहां जरूरत होगा वहां पे रुक के उसकी विवरण देने लगूंगी। So first we're going to read Hebrews chapter 6 verses 19 and 20. इसलिए सबसे पहला जो है इब्रानियों के पत्री छठा अध्याय के 19 और 20वें पद को पढ़ते हुए शुरुआत करेंगे। This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil, where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever, according to the order of Melchizedek. वह आशा हमारे प्राण के लिए ऐसा लंगर है जो स्थिर और दृढ़ है और पर्दे के भीतर तक पहुंचता है, जहां यीशु मेलकीसेदेक की रीति पर सदा काल का महायाजक बनकर हमारे लिए अगुआ की रीति पर प्रवेश हुआ है। Paul is trying to encourage us that the Lord swore, he made a vow, he swore that his son would be a high priest forever. And Paul is comforting us. पौलुस हमें प्रोत्साहित करते हुए कहना चाहते हैं कि परमेश्वर ने यीशु मसीह को याजक होने के लिए मेलकीसेदेक की रीति पर याजक होने के लिए शपथ खाया है। When the Lord God promises something and then even takes a vow, there's nothing more powerful, nothing more secure than that vow of God. जब परमेश्वर यहोवा कुछ बातों की वायदा करता है या शपथ खाता है तो उस बातों में कोई और हमारे लिए शक नहीं है, वो निश्चय होगा। And even King David, the Lord revealed to him and he said, The Lord has sworn and will not change his mind. You are a priest forever, according to the order of Melchizedek. यहाँ तक राजा दाऊद भी वो कहता है कि परमेश्वर ने शपथ खाया है, वो कभी अपने वायदे से पलटता नहीं है कि वो मेलकीसेदेक की रीति पर से जो है वो महायाजक ठहरेगा। And we know that King David understood that high priest that the Lord was making a vow about was the same Messiah who is seated at the right hand of the Father. यहाँ तक कि राजा दाऊद भी उस बात की पुष्टि किया है जो परमेश्वर ने शपथ खाया वो महायाजक वो उसके पुत्र प्रभु यीशु मसीहा के विषय में भी बताया जाता है। That's why the Hebrew readers of this chapter, because it was written to the Hebrews, और इस वजह से इब्रानियों की इस पत्री को पढ़ने वाले वो लोग इब्रानी लोग क्योंकि उन्हीं के लिए लिखा गया था। The Hebrew readers would only be able to understand what Paul has written
if they understood Psalm 110, they go together. पौलुस के द्वारा लिखी उस बातों को इब्रानी पत्र को पढ़ने वाले हिब्री लोग तब ही समझ नहीं पाएंगे अगर वो भजन 110 को समझ लिए होंगे तो. So it's like Abraham saw this much, and King David saw this much, and Paul saw a huge mountain. तो इस प्रकार है कि अब्राहम ने इतना तक देखा है और राजा दाऊद ने इतना तक देखा है और प्रेरित पौलुस ने इतना बहुत कुछ उसने उस प्रकाशन को पाया है. Why is Paul reassuring us and saying, this promise is an anchor for your soul, so you never have to worry again? क्यों प्रेरित पौलुस इस वायदे के बारे में फिर से पुष्टि देते कहता है कि ये वायदा तुम्हारे लिए है, किसी बातों की चिंता नहीं करना है. It says in verse 19, chapter 6, verse 19, it says, the forerunner has entered the presence behind the veil. 19वें पद में हम छठे अध्याय के 19वें पद में देखते हैं, वो आशा हमारे प्राण के लिए ऐसा लंगर है जो स्थिर और दृढ़ है और पर्दे के भीतर तक पहुंचता है. Now you remember in the Old Testament tabernacle and then the temple. आपको याद होगा पुराने नियम के वो मिलाप वाली तंबू या मंदिर के विषय पर. There was the outer court and then there was the holy place or the inner court. बाहरी कोठरी है और अंदरूनी पवित्र स्थान है और महापवित्र स्थान है. And then there was a veil, which was actually a very thick, heavy curtain. और वहां पर एक ऐसा पर्दा है जो बहुत ही मोटा है. You have to understand this, or you won't understand this Melchizedek teaching. आप इसे समझना जरूरी है, नहीं तो आप मेलकिसेदेक की इस शिक्षा को समझ नहीं पाएंगे. In the Old Testament, no one was allowed to go behind that curtain except one man, the high priest that year. पुराने नियम में कोई भी व्यक्ति उस पर्दे को उस पार जाने के लिए अनुमति नहीं था, सिर्फ एक ही व्यक्ति के लिए साल में एक बार उसे मौका मिलता था. And even that high priest could only go in one day a year, the Day of Atonement. अब वो महायाजक भी साल में एक ही बार अंदर जा सकता था जो प्रायश्चित का दिन है. In our Hebrew calendar, we call the Day of Atonement Yom Kippur. इब्रानियों पंचांग के अनुसार उसे उस दिन को योम किपुर कहते हैं. Kippur means covering sin with blood. किपुर का मतलब है पाप को पर्दे से ढक देना. So one day a year, the high priest, with incense and with blood, was allowed to go behind the curtain and make atonement for the people. इसलिए महायाजक को साल में एक बार एक मौका मिलता है उस पर्दे के उस पार जाए, धूप और लहू को लेकर कि सबके लिए प्रायश्चित करे. And he had to do everything very carefully and rightly. और उसे हर बातों को बड़े ध्यानपूर्वक और सही तरीके से करना है. But because the high priest was still a normal sinful man, just like us, क्योंकि महायाजक भी आप और मेरे समान एक साधारण मनुष्य है, he had to first make atonement for his own sins, and then he had to make atonement for all the people of Israel in that little tiny place. उसे पहले अपने पाप के लिए प्रायश्चित का कार्य करना होगा, उसके बाद ही बाकी लोगों के पाप के प्रायश्चित के लिए कार्य कर सकता है उस छोटे से स्थान के अंदर ही. And that entire day he was in there, the people stood outside fasting and praying. पूरे दिन भर वो उस पर्दे के पीछे अंदर रहता है और लोग बाहर उपवास के साथ इंतजार करते रहते हैं. They didn't feel secure and safe and relaxed that everything would be taken care of in that little place. और वो लोग वहां पर सुरक्षित और बड़े आरामदायक नहीं थे कि ये सोचते हुए छोटे से स्थान के अंदर उनके लिए वो सब बातें पूरा किया जाने वाला है. They were very afraid for their physical life and for their eternal life. वे बहुत ही भयभीत होकर खड़े होते अपने शारीरिक जीवन के लिए भी, अपने अनंत काल की जिंदगी के लिए भी. They understood that the God of Israel was a God of justice, and they were sinful, and they deserved to be condemned, just like we deserve it. और क्योंकि वो जानते हैं कि यहोवा परमेश्वर वो धर्मी और न्यायी परमेश्वर है, और वे लोग पापी हैं और अपने पाप के लिए दंड भुगतना उनके लिए जरूरी है. And they knew that the only way they could not be condemned is if the high priest successfully
and righteously covered their sins with the blood of animals. और वो जानते थे कि वो अगर जैवन तरीके से उस दंड से अगर बचना है तो वो सिर्फ महायाजक ही उनके अंदर जाकर सही रीति से धर्मी तरीके से उनके पापों को लहू से मेमने के लहू से ढकें। The writer of Hebrews is telling us that the Levites were made priests because of their descendancy from Aaron. बाइबल में इब्रानियों के पत्र में इस प्रकार कहा गया है कि लेवी लोग याजक इसलिए बने हैं कि वो हारून के वंश में से थे। So the priesthood was based in the old days on human ancestry, human DNA. और इसीलिए बाइबल के आधार पर उनकी याजकपन उनके मनुष्य की उस डीएनए के उनके वंश से होता है। God didn't make a vow or an oath about those priests. He just said anyone who's descended from Aaron is allowed to be a priest. परमेश्वर ने वहां पे कोई शपथ नहीं खाया था, परमेश्वर वहां पर कोई वायदा नहीं बनाया था, मगर जो कोई हारून के वंश में से होंगे वो ही याजक बनेंगे। Now with that background, Hebrews chapter 6 verse 19 and 20 is going to make a lot more sense. इस पृष्ठभूमि के अनुसार हमारे लिए इब्रानी के पत्री छठे अध्याय के 1920वें पद हमारे लिए अभी मतलबदायक बनने वाला है। In the verses before that, which we will not take the time to read, उन वचनों से जो पहली वचन है हम उसे अभी पढ़ने के लिए समय नहीं लेंगे। Paul tells us that when God makes an oath, that settles it. It's done. पौलुस कहते हैं अगर परमेश्वर ने कोई शपथ खाया है तो वो संपूर्ण है, वो पूरा हो चुका है। So let's read it one more time with understanding. और इस समझ के साथ एक और बार हम इन वचनों को पढ़ेंगे। This hope we have as an anchor of the soul, sure and steadfast, which enters the presence behind the veil. वो आशा हमारे प्राण के लिए ऐसा लंगर है जो स्थिर और दृढ़ है और पर्दे के भीतर तक पहुंचता है। So when God makes an oath, it's like an anchor. We can't ever drift away again. जब परमेश्वर कोई शपथ कहता है वो हमारे लंगर के समान है, हम किसी में भी फिसल कर हम जो है गिरने वाले नहीं होंगे। This promise goes into the Holy of Holies where no one else was ever allowed to go. ये वायदा उस महापवित्र स्थान में प्रवेश करता है जहां अभी तक किसी ने प्रवेश नहीं किया है। And verse 20 calls Jesus the forerunner. 20वां पद जो प्रभु यीशु मसीह को आगे जाने वाले के व्यक्ति के समान कहा गया है। In English the word forerunner means a pioneer or a person that goes ahead of everyone else into a difficult path. अंग्रेजी में जो शब्द आगे चलने वाले के इस्तेमाल किया गया है फोररनर, जिसका अर्थ है शुरुआत करने वाला या किसी भी व्यक्ति से पहले वहां पर कार्य को करने वाला है। You might say, well, what about those other priests that used to always go in? They went ahead of us too, right? आप कह सकते हैं उन याजकों के विषय में क्या है जो उसमें प्रवेश करते थे, वो लोग भी तो हमारे आगे थे। But there are two problems with that. मगर उसमें दो समस्या है। One problem is that all of those other priests were sinful men, and so they could never make atonement for someone else's soul. वो सारे महायाजक लोग अपने आप में पापी लोग थे, अपने पाप के प्रायश्चित के करे बगैर दूसरों के पाप के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं। The other problem is all those other priests are dead, and they can't help us at all now. What good can they do us now? वो सारे महायाजक जो है अभी मर चुके हैं। अगर वो अपने लिए उस वक्त कुछ नहीं कर पाए तो हमारे लिए अब क्या कर सकते हैं? Are you starting to appreciate how special Yeshua's role as high priest is? क्या आप यीशु मसीहा एक महायाजक के उस कार्य के प्रति के बारे में क्या आप उसके सराह रहे हैं? Where the forerunner entered for us, even Jesus, having become high priest forever. According to the order of Melchizedek. हमारे लिए आगे जाने वाला एक व्यक्ति है जो हमारे लिए आगे प्रवेश किया है, प्रभु यीशु मसीह, जो मेलकीसेदेक की रीति पर की महायाजक हैं। We needed a high priest who was still alive, even though he died. हमारे लिए एक ऐसे महायाजक की जरूरत है जो अभी भी जिंदा हो, जबकि वो क्यों मर क्यों ना गया हो?
And we needed a high priest who never sinned himself, who was worthy to make atonement for the people. हमें एक ऐसे महायाजक की जरूरत है जिसने कभी भी अपने जीवन में पाप नहीं किया गया हो और जो दूसरों के लिए प्रायश्चित कर सकता हो. And the most important point of all is the father made a vow about his son and about the priesthood of his son, the eternal priesthood of his son. सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पिता परमेश्वर ने ही शपथ खाया है अपने पुत्र की उस महायाजक के विषय पर, महायाजकपन के विषय पर. The father isn't like us. When he makes a vow, he doesn't change his mind ever. पिता हमारे समान नहीं है. जैसे कि हम कुछ वायदा बनाते हैं, कुछ समय के बाद पलट देते हैं, वो पलटता नहीं है. So that means we can always have confidence and security, even though the Israelites in ancient times never had any confidence or any security. तो इसीलिए हमारे लिए वो सब प्रकार की हियाव है और दृढ़ता है जो कि पुराने नियम के लोगों के पास कभी भी नहीं था. If there's anyone listening right now that is walking around with a guilty conscience and feels condemned. अगर इसे सुनने वाले कोई ऐसे हो जो एक पाप बोध के विचार के साथ चल रहे हैं, you don't have to live and die in that condemnation. आपको उसी में जीकर मरने की जरूरत नहीं है कि आप दंड की अधीन हैं. The work of Yeshua as the great high priest forever is available to everyone. All the nations belong to him. यीशुआ की महायाजक की उस कार्य की आज भी उपलब्धि है जिस द्वारा हम सब में से हर एक कभी भी उसकी क्षमा को पा सकते हैं. If you confess your sin to God, he has already provided you the blood of the lamb and the high priest to make atonement for your soul. अगर आप अपने पाप से पूर्ण रीति से मन फिराते हैं तो आपके लिए पहले से ही उस लहू को, जो मेमने के लहू को, उस महायाजक को आपके लिए रखा हुआ है जो आपके लिए प्रायश्चित करता है. Jesus is willing and able to be your high priest forever, making atonement for you if you will just give your heart to him openly. यीशु मसीह इच्छुक और आपके लिए उपलब्ध हैं अगर आप यीशु मसीह को अपने हृदय से ग्रहण करके अपने आप को मन फिरा के देते हैं तो आपके लिए महायाजक बनने के लिए, प्रायश्चित करने के लिए. That thing you feel so guilty and so condemned about, जिस विषय में आपके लिए पाप की बोध है और अपने आप को दंड के अधीन सोचते हैं, confess it privately to the Lord Jesus and ask him to make atonement for you and to take away that sin from your record. अलग से परमेश्वर से आप प्रायश्चित करके आप परमेश्वर से क्षमा मांगिए, वो आपको जो क्षमा करने के लिए सक्षम है. You don't have to worry because the Father promised that Yeshua is a priest forever and God will never change his mind. आपके किसी बात की चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पिता ने पहले से शपथ खाया है कि सदा के लिए यीशुआ हमारे लिए महायाजक बने रहेंगे. As we close this episode, I would urge you to take a little bit of time before you go back to your regular work and pray to the Lord to cleanse your conscience with the blood of the great high priest. जैसे कि सत्र को हम समाप्त करते हैं कि मैं चाहती हूं कि आप अपने लिए एक अलग स्थान में समय लेने पाएं और यीशुआ से, जो हमारे लिए सदा के लिए महायाजक हैं, उसकी ओर हम मन फिराएं और क्षमा मांगें. And after you have received his forgiveness, ask for help to never commit that sin again. जब आपको क्षमा मिल जाता है, क्षमा की आपके लिए निश्चयता मिलता है, तो आप परमेश्वर से मांगिए कि सामर्थ्य मिले कि आगे वो पाप को नहीं कर सकूं. He will run to help you and save you forever. वो आपके दौड़ के आएगा, आपको बचाने पाए और सदा के लिए आपको सुरक्षित रखने पाए. Until we meet again, may the Lord bless you. अगली बार मिलते तक परमेश्वर आपको आशीष दें. Stretched out my arm to you.
you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Amen.